तो है इसमें साथ में वो भी होता है। आप देखो कौन सा देखो, ये है ग्रे स्टार्ट है ना। हाँ हाँ चल रहा है। ये अपना है ग्रे हॉर्नबिल। अपने पार्क में एक ही स्पीशीज मिलता है ये ग्रे हॉर्नबिल का। और ग्रे कौन से स्पीशीज हैं? बस पार्क के अंदर तो एक ही है ग्रे हॉर्नबिल जो बोलते हैं अपन। लेकिन हॉर्नबिल की काफ़ी स्पीशीज है, लेकिन यहाँ नहीं, आउट में मिलते हैं दूसरे नेशनल पार्कों में भी, एमपी में भी है, डिफरेंट टाइप से है। देखो आइस का पूरा कलर दिख रहा है आपको, और लीव्स वगैरह।